अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राहिल। आप जो मेरे पीछे बोर्ड देख रहे हैं, ये हातिम ताई की कब्र में जा रहा है। यहाँ से 7 किलोमीटर हातिम ताई की कब्र है और मैं आपको वहाँ लेकर चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ। आप मेरी वीडियो पूरी देखिएगा, मैं आपको इंशाल्लाह तो उनका घर दिखाऊंगा और पूरी डिटेल बताऊँगा आपको कि हातिम ताई कौन थे और कहाँ रहते थे, कहाँ उनकी कब्र है। तो आप मेरे साथ रहिएगा और चले मैं आपको लेकर चलता हूँ हातिम ताई की कब्र में। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहुंच चुका हूं हातिम ताई के घर पर। ये उनका घर है ये, और मैं आपको घर का विजिट करवाता हूँ कि उनका दूसरा घर कैसा है, कहाँ पर उनकी कब्र है। चलते हैं फिर। अच्छा जी, मैं इस टाइम कब्रिस्तान में आ गया हूँ अब। अच्छा, ये है हातिम ताई की कब्र। आप ये देखिए माशाल्लाह कितनी बड़ी कब्र है ये। अब यानी कि हातिम ताई का जो कद था वो इतना बड़ा था, यानी इतना बड़ा कद था। आप ये देख सकते हैं कि तकरीबन कम से कम भी ये बहुत बड़ी कब्र है। वल्लाह अंदाज़ा लगाना मुश्किल है कि अब ये उन्हीं की कब्र है, यानी कि ये जो हाइट है यानी कि उनकी थी ये। उसके अलावा एक कब्र ये भी है और ये भी बहुत बड़ी है। और उसके अलावा एक ही कब्र है। अब हो सकता है ये कोई और लोग हों, लेकिन ये जो निशानी जो लगी हुई थी वो इस कब्र की लगी हुई है कि ये हातिम ताई की कब्र है। यहाँ पर हातिम ताई दफन है। अच्छा, मैं सुना करता था पहले दौर के अंदर कि लोगों की हाइट बहुत बड़ी होती थी जो पहले दौर गुजरा है, लेकिन आज इस कब्र को देख कर अंदाज़ा हो रहा है कि ये तो एक कब्र है। और जो रियल लाइफ में ये जिन लोगों ने जो होंगे वो कितनी बड़ी बड़ी हाइट के होंगे। आप ये देखें कि नॉर्मल कब्र जो है वो तकरीबन इस साइज़ की होती है, लेकिन ये जो कब्र है ये कब्र बहुत बड़ी है। अच्छा, चारों तरफ पहाड़ है,
चारों तरफ पहाड़ है और उसके अंदर ये एक वादी है। और ये देखें, ये हातिम ताई का घर था। वालेकुम सलाम। और ये जो घर है ये हातिम ताई का घर है। अंदर ये हातिम ताई का घर है, अंदर से कम्बल गारे से बना हुआ। ये एक ये कमरा है, उसके अलावा ये सहन होगा। एक ये कमरा है। और भी यहाँ पे फैमिली आ रही है। और ये सारा हातिम ताई का घर है। ये है, चारों तरफ पहाड़ है, चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ हैं। और उसके बाद ये बीच में उनका घर है। अच्छा, मैं मदीना से हम जो निकल आते हैं तो तकरीबन 400 किलोमीटर दूर एक शहर आता है हाइल। उसके बाद फिर अंदर 70 से 80 किलोमीटर आना पड़ता है और फिर ये जाके हातिम ताई का घर आता है हाइल से। तो बीच में कोई शहर नहीं है कहीं पे भी, बस ये एक यही आता है जो हातिम ताई का घर है। लेकिन अगर आप में किसी दिन भी आना है, 24 घंटे ये खुला हुआ है रास्ता, और 24 घंटे आप आ सकते हैं यहाँ पर किसी भी टाइम। तो बेहतर तो यही है कि असर से मगरिब के टाइम अगर आप पहुँचें, वो टाइम सबसे अच्छा है कि आराम से आप आके घर देख सकते हैं रोशनी के अंदर और अंदर जा सकते हैं। अब जैसे ये जो दीवारें काली हो रही है ना, हो सकता है यहाँ पे ये किचन हो। अब आप ये देखें कि पूरा ये ना काला हुआ है, हो सकता है ये किचन हो खाना बनाने के लिए, यहाँ पे खाना बनता हो। क्योंकि जिस तरीके से दीवारें और ये लकड़ी काली हुई हुई है, तो इससे तो यही लगता है कि हो सकता है ये किचन हो। उसके बाद ये घर है, ये कमरा है। उसके अलावा ये भी एक कमरा था, क्योंकि लगी हुई है लकड़ियाँ। एक ये कमरा है, काफ़ी बड़ा कमरा है, काफ़ी बड़ा कमरा है ये। व्यूअर्स, ये था मेरा आज का व्लॉग। और मैं अपने अगर एक्सपीरियंस बताऊं तो मुझे बहुत मज़ा आया यहाँ पर आके। मदीना से यहाँ आने तक मुझे जो टाइम लगा तकरीबन 6 घंटे लगे, और अभी ये कि थक भी बहुत गया हूँ। और बस अल्हम्दुलिल्लाह जिस मकसद के लिए यहाँ पर आया था वो मकसद मेरा पूरा हो गया। हातिम ताई के घर को देखना था और देखना था कि कैसा इलाका है, क्योंकि सुना इनके बारे में बहुत था लेकिन कभी मेरा यहाँ पे आना नहीं हुआ। लेकिन आज यहाँ पर आया हूँ, अल्लाह का शुक्र है। अगर आप में से भी कोई सऊदी अरब में से कोई भी किसी टाइम भी आना चाहे तो कोई यहाँ पे परमिट्स नहीं मिलना या कोई चेकिंग है किसी किस्म की भी, आप जब मर्जी आएँ, खुला हुआ है ना, किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम है, आप 24 घंटे किसी टाइम भी आएँ। लेकिन मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि आप असर से मगरिब के टाइम आए, उसमें ये होगा, एक तो गर्मी कम होगी गर्मियों के मौसम में, और दूसरा ये कि आपको ज़ियारत करने के लिए एक अच्छा टाइम है ये, आप आराम से यहाँ पे ज़ियारत कर सकते हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत मज़ा आया, अल्लाह का शुक्र है। बाकी आप लोग अपना ख्याल रखिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में मैं आपके लिए और अच्छी वीडियो लेके आऊँगा। और आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।